हेलो एवरीवन, वेलकम टू मॉमीज प्लैनेट इंडिया। मैं पल्लवी एक बार फिर से आप लोगों का स्वागत करती हूँ। एक चीज़ आजकल पेरेंट्स को बहुत परेशान कर रही है कि बच्चों को ठंडी लगने से कैसे बचाएं। वैसे तो बच्चे बहुत शरारती होते हैं, आप कितना भी उन्हें गर्म कपड़े पहना दो, कुछ भी कर लो, वो सब कुछ उतार के खेलने भाग ही जाते हैं। तो ऐसे में हम पेरेंट्स क्या करें? हमें कुछ घरेलू नुस्खे आने चाहिए जिसके हेल्प से मान लीजिए रात बेरात उन्हें कुछ परेशानी होने लगे तो हम उनका उपचार कर सकें। तो यही सोच के मैंने आज ये वीडियो बनाया है, जिसमें मैं आपको आज कुछ घरेलू उपचार बताऊंगी जिसके हेल्प से आप अपने बच्चों का इलाज कर सकेंगी। तो बिना देरी के शुरू करते हैं ये वीडियो। सबसे पहले मैं आपको कुछ इंपॉर्टेंट चीजें बताऊंगी जो हमारे किचन में अवेलेबल है, या अगर नहीं है तो आप मार्केट से मंगा लें, जो बहुत ही ज्यादा हेल्पफुल होता है सर्दियों में। सबसे इंपॉर्टेंट, लहसुन, हींग, सरसों तेल, जायफल और अजवाइन, ये 5 कारगर होती हैं अगर बच्चों को सर्दी लग जाए, कफ हो जाए, या फिर सर्दी की वजह से उनके पेट में दर्द हो, छाती में दर्द हो, तो इन सब चीज़ों का उपयोग बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। तो सबसे पहले हम बताएँगे हींग का इस्तेमाल। आप बच्चों के लिए कोई भी ऑयल जो भी यूज़ करती हैं मसाजिंग के लिए, उसमें मैं सजेस्ट करूँगी थोड़ा-सा हींग का पाउडर बना के उसमें डाल दें। इससे क्या होगा, बच्चों को जब भी आप मालिश करेंगी, तो उन्हें हींग की गर्माहट भी मिलेगी और उनका शरीर गर्म रहेगा और ठंड कम लगेगी। दूसरा, सरसों तेल। सरसों तेल को हम कैसे यूज़ करें? वैसे तो सरसों तेल को हम नेचुरली जैसे मिलता है वैसे भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन अगर बच्चों को बहुत ठंड लग गई है तो मैं सजेस्ट करूँगी आप क्या करो, सरसों तेल में 2-3 कली लहसुन की अच्छे से क्रश करके डाल दो। उसके बाद थोड़ा-सा अजवाइन डाल दो और उसको खूब गर्म करो। जब लहसुन ब्राउन होने लगे तो आप क्या कीजिए, उसको ठंडा करके छान के एक बरनी में रख लीजिए और बच्चों के तलवों पे, छाती पे, पीठ पे इसकी मालिश खूब करें। इससे क्या होता है, बच्चों को ठंड नहीं लगती है, अगर कोई जमी हुई कफ होगी तो वो भी निकल जाएगी। ये तेल बहुत ही फ़ायदेमंद होता है, आप इसे ज़रूर बना के रखें। तीसरा, अजवाइन। अजवाइन तो वैसे सभी लोग जानते हैं पेट दर्द में भी काफ़ी फ़ायदेमंद होता है, लेकिन बच्चों को अगर ठंड लग जाए तो इसमें भी काफ़ी फ़ायदेमंद होता है। अजवाइन को इस्तेमाल कैसे करना है? एक तो हमने बताया तेल में, दूसरा आप अजवाइन को सेकने के लिए भी इस्तेमाल कर सकती हैं। इसके लिए आप क्या कीजिए, थोड़ा-सा लहसुन और अजवाइन को तवे पे सौटे कर लीजिए और एक मलमल के कपड़े में बाँध लीजिए और बच्चों को तलवों पे, छाती पे, पीठ पे इसकी सेकाई कीजिए। इसकी जो स्मेल होती है, उससे बच्चों का कफ पिघलता है और जमी हुई कफ पॉटी के थ्रू बाहर आ जाती है। पोटली से जब आप बच्चों के पैर हाथ को सेक लेती हैं, तो उनके बिस्तर के बगल में उसको रख दें, सिरहाने के पास। उसकी जो भीनी-भीनी खुशबू होगी, उससे बच्चे को बहुत ही बंद नाक में फ़ायदा मिलता है। तो ये चीज़ आप कर सकती हैं। तीसरा, जायफल। जायफल बहुत ही गुणकारी होता है। जो बच्चों को बहुत ज़्यादा अगर सर्दी लग जाए तो उसका आप थोड़ा-सा पेस्ट बना लें। उसको आप थोड़ा-सा सिलवट्टे पे घसें और जो पेस्ट आए उसमें कोई भी तेल ऐसे रब करके उसकी छाती पे लगाएँ। ये बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। इनफैक्ट आजकल डॉक्टर भी कहते हैं कि आप सर्दियों में इन सब चीज़ों को घर में ज़रूर रखिए। नंबर 5, अगर मान लीजिए बच्ची का गला काफ़ी खिसखिसा रहा है, उसे काफ़ी कंठ में दर्द हो रहा है, बोलने में परेशानी हो रही है, तो इसमें आप क्या कीजिए, एक लहसुन को क्रश अच्छे से कीजिए, उसका जो भी जूस निकले, उसमें 1 बूंद आपको नींबू का रस मिलाना है और 1 बूंद शहद और थोड़ा-सा रॉक सॉल्ट। उसके बाद उसको गर्म कर लीजिए और बच्चे को पिलाइए। इससे क्या होगा, उसके गले में जो खसखसाहट बनी होगी, दर्द होगा, वो काफ़ी जल्दी दूर हो जाता है। ये 5 इम्पॉर्टेंट बातें हैं जिसके हेल्प से अगर आपके बच्चों को ठंड लग जाए, कोई परेशानी हो जाए, तो आप उनका उपचार कर सकती हैं। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक बटन दबाएँ। आपके हर लाइक से मुझे बहुत हौसला मिलता है। अगर आप मेरा चैनल पहली बार देख रही हैं, तो यहाँ एक सब्सक्राइब बटन है, उसे ज़रूर दबाएँ और कोई भी वीडियो आप मिस नहीं करना चाहती हैं, इसके लिए ये बेल बटन दबाएँ। अगर आप कुछ पूछना चाहती हैं, मुझे कुछ बताना चाहती हैं, तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें और देखते रहें मॉमीज़ प्लैनेट इंडिया। थैंक यू।